Hello dear students, I welcome you all to iGyanMake, which is an initiative for ICT based teaching, learning and evaluation by the Institute for Excellence in Higher Education, Bhopal. Myself, Monika Patidar, Faculty of Commerce, and today in this video, I will be explaining you a topic of the cost accounting paper, which is process costing. So let us start the video. So these are the content that we are going to discuss in this video, where first we'll discuss the learning outcome, then link the previous topic, the introduction to process costing, features of it, and the industries using process costing, various wastages and their treatments, abnormal effectiveness, and a practical problem we're going to discuss in this video. So the learning outcomes that you all can gain after this video are, you'll be able to describe the various types of accounting, the difference between financial accounting and cost accounting, the meaning of process costing and its features, and the industries where process costing is applied, and evaluate and understand the calculation of various wastages and gains, and the concepts of process costing, and you'll be able to create the process accounts. So before understanding what is process costing, let us first understand a general meaning of accounting. So as we have all previously learned, accounting can be defined as a process of identifying all the events which are related to financial nature, then recording them into the journal, and then classifying them into their respective accounts, and then all summarizing them into the profit and loss statement and the balance sheet. All these process is being done to convey the information to the interested users, which can be the owners of the company, the government, the creditors, or we can see the investors who are willing to invest in our company. So accounting can be widely classified into various categories, but the basic three categories that we need to understand are, first, the financial accounting, the cost accounting, and management accounting. What is financial accounting? So financial accounting refers to a type of accounting which has been adopted by all kinds of companies, whether they are small scale or for large scale. All these companies record their day-to-day income and expenses in the accounts, and then after a certain period of time, which is basically at the end of the financial year, they present whether the company is earning profit or is making losses. So all in all, it presents an overall value or the overall position where the firm stands at the end of the year. Next is the cost accounting. Cost accounting is majorly adopted by the manufacturing industries or the service rendering industries, where the cost per unit is to be determined for each product which is being manufactured in that particular company. Under cost accounting, the expenses which are being recorded are majorly divided into three categories, that are material, labor and expenses, and all the accounting or all the procedure that are being followed revolves around these three elements of cost accounting. They are further being classified as direct or indirect material, direct or indirect labor, or direct or indirect expenses. Third kind of accounting is the management accounting. Management accounting, by the word we can understand, it is a kind of accounting which is useful for the manager. So managers make use of the information which is being presented to them through financial accounting and cost accounting. They use this information in such a way so that they can present better results and prevent the causes which are hindering the growth of the company. So management accounting is a very important tool which should be adopted by a company if they want to run their businesses successfully. So now coming to the main topic of our presentation, that is process costing. So first of all, let us understand what is the general meaning of process costing. So it is applied in the kinds of industries where the material has to pass through various stages, or we can say processes, for being converted into a final product. And under process costing, each of this process account acts as a cost center of that particular product. Under this, the cost of all these processes is being accumulated to determine the cost per unit that is being invested to manufacture a single unit on that product. Process costing majorly kaise kaam karta hai? Yahan par
जो फर्स्ट प्रोसेस है यहाँ पर, जो फर्स्ट प्रोसेस का हमारा आउटपुट निकल के आ रहा है वो हमारी सेकेंड प्रोसेस के लिए रॉ मटेरियल जैसे एड करता है, सेम हमारा सेकेंड प्रोसेस में जो आउटपुट निकल के आ रहा है वो हमारी थर्ड प्रोसेस के लिए एज अ रॉ मटेरियल एक्ट करता है। ये प्रोसेस इट गोज ऑन अंटिल द प्रोडक्ट रीचेस द फाइनल स्टेज और द फाइनल प्रोसेस वेर इट इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू अ फाइनल प्रोडक्ट विच कैन बी सेलेबल इनटू द मार्केट। सो प्रोसेस कॉस्टिंग कैन बी सेड एज अ मेथड ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग विच is adopted in the industries which produces large quantities of identical or similar products in a continuous standardized production process, and this is commonly used in the industries where a series of continuous process is performed rather than of discrete batches. And the primary function of process costing is to allocate production costs to each unit of output in a systematic and uniform manner. Now let us continue the topic by discussing the features, or we can say the characteristics of process costing. So first point that we're going to discuss is it is a continuous process. मतलब process costing में हमारा जो भी output बनता है वो result है एक series of production का, मतलब एक continue process होती है जो कि perform होती है। For example अगर हम oil की manufacturing कर रहे हैं तो वहाँ पर उसका एक्सट्रैक्शन, उसकी रिफाइनिंग, उसकी फिनिश प्रोसेस स्टेज, तो एक कंटिन्यूस प्रोसेस है जो कि जब तक चलती रहती है जब तक हमारा एक फाइनल आउटपुट बन के रेडी नहीं हो जाता है। तो इसलिए हम प्रोसेस कॉस्टिंग को क्या कह सकते हैं कि ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि है होमोजीनियस प्रोडक्शन। होमोजीनियस प्रोडक्शन मतलब कि जो भी आउटपुट हमारा इस दौरान मैन्युफैक्चर हो रहा है उसमें जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो सारे आइडेंटिकल हैं, मतलब उन प्रोडक्ट्स को हम एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, वो एक दूसरे से दिखने में सिमिलर है और उनके जो भी फीचर्स है या जो भी उनकी क्वालिटीज़ है वो एक जैसी है। यहाँ पर क्या हो सकता है कि हमारी हर एक प्रोसेस से जो हमारा आउटपुट निकल के आ रहा है वो भले ही दिखने में अलग हो लेकिन जो भी यूनिट्स हमारी एक पर्टिकुलर प्रोसेस से बन के आ रही हैं वो सारी एक दूसरे से क्या होंगी, सिमिलर होंगी, सारी एक दूसरे से मैच करती होंगी। थर्ड पॉइंट जो हमारा फीचर्स का यहाँ पर आ रहा है दैट इज़ द लार्ज स्केल प्रोडक्शन। मतलब हमने स्टार्टिंग में भी मीनिंग के टाइम पढ़ा कि प्रोसेस कॉस्टिंग उन्हीं इंडस्ट्रीज में अप्लाई होता है जहाँ पर बल्क में ऑर्डर्स प्रोड्यूस होते हैं, जो भी हमारी फॉर एग्जांपल शुगर इंडस्ट्रीज हो गई हैं या हमारी रिफाइनिंग इंडस्ट्रीज है, तो यहाँ पर ये प्रोडक्शन है ये स्मॉल यूनिट्स, मतलब 5-10 यूनिट्स या 100-200 यूनिट्स का नहीं होता। यहाँ पर जो हमें ऑर्डर्स रिसीव होते हैं ये बल्क में रिसीव होते हैं, जब हम बल्क में प्रोडक्शन करते हैं तो हमारा जो कॉस्ट पर यूनिट होता है वो डिक्लाइन होता है। तो यहाँ पर जो हमारी कॉस्ट पर यूनिट है हर एक यूनिट को मैन्युफैक्चर करने में हमारी कम आती है, जिससे कि हर एक इंडस्ट्री अपना जो प्रॉफिट परसेंटेज है उसको बढ़ा सकती है और सारी यूनिट्स में ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकती है। फोर्थ फीचर जो कि हमारा प्रोसेस कॉस्टिंग है इट इज़ द रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल यहाँ पे ये बताना चाह रहा है कि फर्स्ट जब हम कोई भी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर रहे हैं, किसी भी प्रोडक्ट का प्रोडक्शन प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पर हम एक मटेरियल को परचेज करके लाएंगे जो कि उस प्रोसेस में इन्वॉल्व होगा एक फाइनल आउटपुट को प्रोड्यूस करने के लिए। तो यहाँ पर क्या है, प्रोसेस कितनी भी हो सकती है, यहाँ पर 2 प्रोसेस 3 प्रोसेस एंड सो ऑन अल्टिल और फाइनल प्रोडक्ट प्रोड्यूस। तो फर्स्ट जब हमारे प्रोसेस कॉस्टिंग प्रोसेस ए चल रहा है जो कि हमारा फर्स्ट स्टेज है, तो यहाँ पर जो हमारा आउटपुट बन के आया है ये मार्केट में हम सेल तो नहीं कर सकते हैं, इसको फर्दर प्रोसेसिंग के लिए हम कहाँ ट्रांसफर करेंगे, नेक्स्ट प्रोसेस में ट्रांसफर करेंगे जो कि होगी हमारी प्रोसेस बी। तो प्रोसेस बी में हमारा जो रॉ मटेरियल हम यूज़ करने वाले हैं ये कौन सा होगा, जो कि हमारा प्रोसेस ए का आउटपुट है। सेम हमारा क्या होगा, जो प्रोसेस बी में हम पूरी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं जो हमारे एंड रिजल्ट आ रहा है वो उस पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए तो हमारा आउटपुट हो गया, लेकिन नेक्स्ट जब हम फर्दर उस थर्ड प्रोसेस में प्रोसीड करेंगे तो वहाँ पर प्रोसेस बी का आउटपुट एज अ रॉ मटेरियल एक्ट करेगा हमारा प्रोसेस थ्री का। और ऐसी ही स्टेज कब तक चलती रहेगी, जब तक हमारे पास जो हमने प्लान किया हुआ फिनिश प्रोडक्ट है वो रेडी नहीं हो जाता, तब तक ये प्रोडक्शन की प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू चलती रहेगी और हमारा रॉ मटेरियल हमारी प्रीवियस प्रोसेस का जो भी आउटपुट होगा वो हमारा रॉ मटेरियल कहलाएगा। नेक्स्ट है हमारा सीक्वेंस ऑफ द प्रोसेस इज क्लियरली डिफाइंड। अब यहाँ पर हमें पता है कि हमारे आउटपुट को मैन्युफैक्चर होने के लिए 3 से 4 स्टेजेस से गुजरना पड़ता है, तो ऐसा नहीं है कि हम पहले फर्स्ट स्टेज फॉर्म कर ले देन फोर्थ देन सेकंड देन थर्ड। यहाँ पर जो प्रॉपरली हम प्रोसीजर या प्रॉपर सीक्वेंस फॉलो करना है उसका एक स्टेप बाय स्टेप हमें पहले जो भी वर्कर्स हैं जो भी मैनेजर्स हैं वो क्लियरली आपस में शेयर कर देते हैं ताकि बाद में कोई इश्यूज ना आए। स्टार्टिंग में हम क्लियरली डिफाइन करेंगे कि हमें फर्स्ट स्टेज के बाद कौन सी स्टेजेस परफॉर्म करनी है, तो उससे हमारा जो भी प्रोडक्शन होगा वो बहुत एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली होगा
और वहाँ पर हम अपना मेजरली टाइम एंड कॉस्ट को सेव कर सकते हैं। लास्ट जो हमारा फीचर है प्रोसेस कॉस्टिंग का, दैट इज द पॉसिबिलिटी ऑफ जॉइंट प्रोडक्ट एंड बाय प्रोडक्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये देख लेते हैं जॉइंट प्रोडक्ट और बाय प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है। तो जॉइंट प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट होते हैं जो कि ऐसा होता है कि एक इंडस्ट्री है वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करे, वहाँ पर बहुत सारे प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होते हैं। तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स भी हैं जो कि सेम इंपॉर्टेंस के होते हैं और उन्हें सेम टाइप की प्रोसेसिंग से गुजरना पड़ता है। तो वो पर्टिकुलर स्टेज तक उनकी प्रोसेसेस क्या रहती हैं, सेम रहती है, और बाद में जाके हम उन्हें डिस्टिंग्विश कर देते हैं जैसे भी उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स हमें चेंज करनी होती है उस हिसाब से। जॉइंट प्रोडक्ट हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि डीजल और पेट्रोल है। डीजल और पेट्रोल दोनों ही हमें किससे जनरेट होता है, क्रूड ऑयल से। तो ये किसके एग्जाम्पल हो गए, हमारे जॉइंट प्रोडक्ट, जिसमें हमारा डीजल आएगा, पेट्रोल आएगा, केरोसिन एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें आएंगी। तो एक प्रोसेस कॉस्टिंग करते समय हम जॉइंट प्रोडक्ट का डेवलप्ड होना या उनकी पॉसिबिलिटी भी बहुत ईजी है। नेक्स्ट जो हमारी चीज़ आ रही है वो है हमारा बाय प्रोडक्ट। बाय प्रोडक्ट एक ऐसा प्रोडक्ट है जो प्रोडक्शन के दौरान हमने स्टार्टिंग में इंटेंशनली उसको प्रोड्यूस करना नहीं चाहा था, लेकिन जो हमारा मेन प्रोडक्ट है उसके वेस्टेजेस से अगर ये कोई एक्स्ट्रा प्रोडक्ट जनरेट होके आ रहा है तो उसे हम बाय प्रोडक्ट करेंगे। इसका एग्जांपल हम दे सकते हैं कि जैसे जो मिल्क इंडस्ट्रीज हो गई, तो मिल्क इंडस्ट्री जहाँ पर भी मिल्क को लेके हमारा जो प्रोसेस है या जो मैन्युफैक्चरिंग है वो चल रही है, तो वहाँ पर जो हमारा फॉर एग्जाम्पल पनीर हो गया या हमारा बटर हो गया, तो उस इंडस्ट्रीज के ये सारे प्रोडक्ट्स क्या हो जाएंगे, मेन प्रोडक्ट। लेकिन वाइल मैन्युफैक्चरिंग दीज प्रोडक्ट, जो कि है बटर या पनीर हो गया, इसको मैन्युफैक्चर करते समय एक वेस्ट निकल के आ रहा है जो कि है हमारा बटर मिल्क। तो बटर मिल्क को हम क्या ट्रीट कर सकते हैं, एज अ बाय प्रोडक्ट विच इज बीन मैन्युफैक्चर और विच इज बीन एक्सट्रैक्टेड ड्यूरिंग द स्टेजेस, एंड देन फिर इस बटर मिल्क को भी मार्केट में सेल करके हम एक्स्ट्रा कैश, एक्स्ट्रा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। ऐसे एग्जाम्पल हमारा शुगर इंडस्ट्रीज में भी है। शुगर इंडस्ट्रीज में हमारा मेन पर्पज इज टू मैन्युफैक्चर शुगर, लेकिन साथ साथ में शुगर का वेस्टेज निकल के आता है जो कि हम मोलासेस कहते हैं। तो मोलासेस हमारा वहाँ पर क्या हो जाता है, इस इंडस्ट्रीज का बाय प्रोडक्ट जो कि हम मार्केट में उसको सेल करके रेवेन्यू अर्न कर सकते हैं। वट आर द वेरियस इंडस्ट्रीज विच यूजेस प्रोसेस कॉस्टिंग, मतलब जहाँ पर कि प्रोडक्ट जो मैन्युफैक्चर होता है उसको बहुत सारे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। तो सबसे पहले हम अगर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज की बात करें तो यहाँ पर हमारी सीमेंट इंडस्ट्रीज आ सकती हैं, यहाँ पर हमारी रबर इंडस्ट्रीज आ सकती हैं, यहाँ पर हमारी ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज आ सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा फिनिश प्रोडक्ट है उसको मैन्युफैक्चर होने के लिए बहुत सारी स्टेजेस से गुजरना पड़ता है। नेक्स्ट हम अगर केमिकल इंडस्ट्रीज की बात करें तो इसके अंदर हमारी सोप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आ सकती है, परफ्यूम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आ सकती है, ऐसी इंडस्ट्रीज जो कि ऑयल मैन्युफैक्चर कर रही है या जहाँ पर कि हम मेडिसिन को प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो वो सारी हमारी कौन सी इंडस्ट्रीज में आएंगी, केमिकल इंडस्ट्रीज में आएंगी। नेक्स्ट हम अगर माइनिंग इंडस्ट्रीज की बात करें तो माइनिंग इंडस्ट्रीज में हमारा कोल आ सकता है, कॉपर आ सकता है, जिंक और गोल्ड, जो भी ऐसे हार्ड मटेरियल्स हैं जो वो सारे हमारे कौन सी माइनिंग इंडस्ट्रीज में भी आते हैं। तो जैसे अगर हम गोल्ड की भी बात करें तो गोल्ड जिस फॉर्म में हम परचेज कर सकते हैं वैसे ही इंडस्ट्रीज में अवेलेबल नहीं होता, उसको बहुत सारी प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। वो एक हार्ड फॉर्म में कन्वर्ट रहता है, जिसको पहले एक्सट्रैक्ट करते हैं, देन उसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, देन उसको फर्दरली मार्केट में सेल करने के लिए अलग अलग प्रोसेस से गुजरना पड़ता है जब एक फिनिश प्रोडक्ट बन के आता है। तो वो सारा हमारा माइनिंग इंडस्ट्रीज का पार्ट है जहाँ पर भी हम प्रोसेस कॉस्टिंग यूज़ करते हैं। नेक्स्ट फोर्थ कैटेगरी इज द पब्लिक यूटिलिटी वर्क्स। पब्लिक यूटिलिटी वर्क्स में मेजरली हमारी सर्विस रेंटिंग इंडस्ट्रीज आती हैं, जिसमें कि हम इलेक्ट्रिक सप्लाई इंडस्ट्रीज दे सकते हैं या वाटर सप्लाई या गैस सप्लाई। तो यहाँ भी सारी जगहों पर भी हमें कौन सा कॉस्टिंग फॉलो करना पड़ता है, प्रोसेस कॉस्टिंग। सो नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द प्रेजेंटेशन, देयर आर वेरियस काइंड्स ऑफ वेस्टेजेस व्हिच वी कम अक्रॉस व्हाइल डूइंग प्रोसेस कॉस्टिंग। So let us see what are the different kinds of wastages and their treatment. So first is the normal wastage. So normal wastage is the one which is incidental to production due to unavoidable reason. But a normal wastage एक ऐसे तरीके का waste है जिसको हम avoid नहीं कर सकते। अगर हम एक particular process follow कर रहे हैं या एक particular production कर रहे हैं किसी भी product का, तो वो loss या वो waste वहाँ पर होना mandatory ही है, उसको हम किसी भी तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ऐसे कौन से वेस्टेजेस हो सकते हैं जो कि अनअवॉइडेबल है, तो यहाँ पे हमारे
एवोपरेशन के थ्रू जो हमारा वेस्टेज हो रहा है, या श्रिंकेज के थ्रू हो रहा है, या मशीनरी के ब्रेकेज के थ्रू हो रहा है, तो ये ऐसे वेस्टेजेस हैं जो हमारे कोर्स ऑफ प्रोडक्शन में होना ही होना है, इन्हें हम अवॉइड नहीं कर सकते। नॉर्मल वेस्टेज से भी क्या होता है, जो हमारी नंबर ऑफ यूनिट जो कि हम मैन्युफैक्चर करते हैं वो डिक्लाइन होती है, तो इससे सीधा सीधा इम्पैक्ट क्या पड़ता है कि जो हमारा कॉस्ट पर यूनिट है वो हमारा क्या करेगा, इंक्रीज होगा, क्योंकि हम ज़्यादा यूनिट्स मैन्युफैक्चर कर सकते थे, लेकिन चूंकि हमारी कुछ यूनिट्स नॉर्मल वेस्टेज में वेस्ट हो चुकी है, तो उससे क्या होगा, जो हमारा कॉस्ट पर यूनिट एक यूनिट को मैन्युफैक्चर करने में आ रहा है वो वहाँ पर हमारा इंक्रीज हो जाएगा। So now coming to the next kind of wastage, which is the abnormal wastage. So abnormal wastage can be defined as the unexpected or the non-routine losses which the company has to face other than the normal wastage. Normal wastage हमने क्या देखा था, ये वो है जो कि company के या industry के course of production में होना ही है, लेकिन abnormal wastage क्या है, जो कि हमारा बहुत सारे एबनॉर्मल रीजंस के वजह से हमें फेस करना पड़ता है। यूजुअली जब हम इन यूनिट्स का मैन्युफैक्चर करते हैं तो हमें ये देखने को नहीं मिलता, लेकिन बहुत सारी कभी भी जो हमारे लेबर्स हो सकते हैं उनकी केयरलेसनेस की वजह से या उनकी कोई भी गलती की वजह से जो हमें लॉस फेस करना पड़ता है, जो कि हम अवॉइड कर सकते थे लेकिन हमने नहीं किया, तो वो सारे हमारे एबनॉर्मल वेस्टेज की कैटेगरी में आते हैं। यहाँ पर एबनॉर्मल वेस्टेज के कॉजेस हमने जैसे कि देखा, एक हमारा हो सकता है कि कोई भी नेचुरल कैलमिटी हो सकती है, उसमें हमारी मैनेजर्स के थ्रू कुछ गलती हुई है वो हो सकता है, हमारा रॉ मटेरियल अगर ख़राब क्वालिटी का हमें दिया गया है उसकी वजह से कोई लॉस फेस करना पड़ रहा है, या कोई भी तरीके की थेफ्ट की वजह से, तो वो सारा हमारा कौन से केस में आएगा, एबनॉर्मल वेस्टेज के में। यहाँ पर दोनों तरीके के जो वेस्ट, नॉर्मल वेस्टेज या एबनॉर्मल वेस्टेज, दोनों से क्या होता है, जो हमारे कॉस्ट पर यूनिट है वो हमारी कॉस्ट पर यूनिट क्या करती है, इंक्रीज करती है, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो नंबर ऑफ यूनिट्स हम मैन्युफैक्चर कर सकते थे वो डिक्लाइन हो जाती है, जिससे कि हमारा कॉस्ट पर यूनिट क्या करता है, इंक्रीज करता है। सो नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर गोना डिस्कस इज एबनॉर्मल इफेक्टिवनेस, व्हिच इज आल्सो बीन ऑब्जर्व इन द प्रोसेस कॉस्टिंग अकाउंट। So, abnormal effectiveness can be said as an unexpected gain which is being earned during the production process. So, it refers to an unexpected or the non-routine increase in the quantity or the quality of output, and this situation results in higher output than the originally expected or the planned one. It occurs when the actual output exceeds the standard output or the expected output. एंड मेजरली हमारे एबनॉर्मल गेन होने के रीजंस क्या हो सकते हैं, उसके रीजंस हो सकते हैं जब अगर हमारी जो भी लेबर है, जो भी मैनफोर्स है, वो अपनी फुल कैपेसिटी में परफॉर्म कर रही हैं, तो उससे हमारी एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, जिससे कि हमें एबनॉर्मल गेन होने की चांसेस है। अगर हमारा वेस्टेज रिड्यूस होगा तो उससे भी हम एबनॉर्मल गेन अचीव कर सकते हैं, और ऐसे बहुत सारे जो भी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं अगर वो हम अपनी प्रोडक्शन प्रोसेस में इंप्लीमेंट करते हैं, तो उन सभी से हमें क्या होगा, हम अपने प्रोडक्शन की जो प्रोसेस है उसमें हम एक्स्ट्रा यूनिट्स को डेवलप कर सकते हैं, जिससे कि हमारा हमारा जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज करेगा, जिससे कि हमारा प्रॉफिट है वो भी ऑल एंड ऑल इंक्रीज करेगा। टू अंडरस्टैंड द टॉपिक बेटर, लेट अस सॉल्व अ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम। सो द क्वेश्चन गोज लाइक, द प्रोडक्ट ऑफ अ मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न पासिस थ्रू टू प्रोसेसेस ए एंड बी एंड देन टू फिनिश स्टॉक। It is ascertained on the basis of past experiences that in each process, 2% of the total weight put in is lost and 10% is scrap, which from process A realizes 100 per kg and process B realizes rupees 150 per kg. So question में हमें ये बोला गया है कि हमारा final output produce करने के लिए हमें दो process की ज़रूरत है, process A and process B, जहाँ पर हमारा 2% का weight loss हो रहा है जिससे हमें कोई value realize नहीं हो रही है, 10% का हमें स्क्रैप जनरेट हो रहा है जो कि मार्केट में हम सेल कर सकते हैं, जो कि प्रोसेस ए से हमें रुपीज़ 100 पर केजी अर्न होगा एंड प्रोसेस बी में हमें रुपीज़ 150 पर केजी हम उसे अर्न कर सकते हैं। फॉलोइंग यहाँ पर हमें और भी फिगर्स दिए हुए हैं प्रोसेस इन बी के लिए, फर्स्ट जिसमें हमारा कितना मटेरियल हमने कंज्यूम किया है जो कि है 1070 पर प्रोसेस ए एंड बी, देन नेक्स्ट हमें कॉस्ट ऑफ मटेरियल दिया हुआ है, देन हमें वेजेस गिवन है एंड देन दी मैनुफैक्चरिंग एक्सपेंसिस दिए हुए दोनों प्रोसेस के लिए। यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें प्रोसेस अकाउंट्स बनाने हैं और दोनों ही प्रोसेस का हमारा कॉस्ट पर आउटपुट जो कि निकल के आ रहा है वो हमें यहाँ पे बताना है। साइड्स होते हैं डेबिट एंड क्रेडिट साइड। डेबिट साइड में यूजुअली जो भी हम
मटेरियल या जो भी वेजेस एंड जो भी एक्सपेंसेस करते हैं वो सारे हम डेबिट साइड नोट डाउन करते हैं, एंड जो भी हमारे लॉसेस होते हैं या जो भी हमारी स्क्रैप वैल्यू होती है, जो भी हमारा एबनॉर्मल वेस्टेज होता है, एंड जो भी हमारा आउटपुट होता है वो सारा हमारा कौन सी साइड आता है, क्रेडिट साइड। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था कि हमारे पास मटेरियल कितना है, हम कितना केजी मटेरियल मैन्युफैक्चर के लिए डाल रहे हैं फर्स्ट प्रोसेस में, दैट इज़ 1000 kg। तो फर्स्ट कॉलम में हम क्या लिख देंगे, टू मटेरियल केजी, जितने यूनिट्स हम मैन्युफैक्चर करें जो कि है 1000। 1000 केजी यूनिट्स को, एक यूनिट को मैन्युफैक्चर करने में हमारी कॉस्ट कितनी आ रही है, 120। तो 1000 यूनिट्स को मैन्युफैक्चर करने में कितनी कॉस्ट रहेगी, 1000 मल्टीप्लाइड बाई 120, दैट विल बी 120,000। नेक्स्ट हमें वेजेस गिवन थे प्रोसेस ए के लिए जो कि थे 17,500, जिन्हें भी हम डेबिट साइड पर नोट करेंगे। देन हमें इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस दिए थे जो कि थे 5,380, जो हम डेबिट साइड पर नोट डाउन करेंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे डेबिट साइड के आइटम्स नोट हो जाते हैं। नेक्स्ट हमें क्वेश्चन में क्या मेंशन किया हुआ था कि प्रोसेस ए में हमारा 2% का वेट लॉस हो रहा है, तो जो भी हमारा लॉस हो रहा है वो सारा हम कौन से साइड नोट करेंगे, क्रेडिट साइड। 2% का लॉस हमें कितनी यूनिट्स में हो रहा है, 1000 यूनिट्स। तो 2% ऑफ 1000 इज 20, जिससे कि हमें कोई अमाउंट रियलाइज नहीं हो रहा है, तो अमाउंट कॉलम में हम नील कर देंगे। नेक्स्ट हमें दिया हुआ था कि हमारे यहाँ पे हमें स्क्रैप भी जनरेट हो रहा है, तो हर एक प्रोसेस से 10% का स्क्रैप जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पर हमारी मैनुफैक्चरिंग यूनिट्स कितनी थी, 1000। 1000 का 10% विल बी यूनिट 100 हो जाएगी वहाँ पर हमारी। और कितने रुपये में हम उन्हें बेच पा रहे हैं, 100 rupees पर यूनिट। तो 100 मल्टीप्लाइड बाई 100 हमारा अमाउंट कॉलम में कितना आ जाएगा, 10,000 rupees। तो यहाँ पर हमारे सारे डेबिट साइड और क्रेडिट साइड के आइटम्स हो जाएंगे। तो जो भी हमारी बैलेंसिंग यूनिट्स आ रही है, हमने यूनिट्स इंट्रोड्यूस की थी 1000, जिसमें से 120 हमारी लॉस हो चुकी है। तो प्रोसेस बी में हम कितनी ट्रांसफर कर रहे हैं, यूनिट्स 880। सेम हमारा अमाउंट कॉलम पर टोटल फ्रॉम द डेबिट साइड कितना आ रहा है, 1,42,880। लेकिन जिसमें से 10,000 का हमें स्क्रैप से क्या हो गया है, सेल करके हमारा अमाउंट जनरेट हो गया है। तो जो हमारी 880 यूनिट्स है उनका अमाउंट जो रिमेनिंग है कितना आ जाएगा, द बैलेंसिंग फिगर ऑफ द डेबिट एंड क्रेडिट साइड विच इज़ 1,32,880। सो यहाँ पर हमें क्वेश्चन में दिया गया था कि हमें हर एक प्रोसेस का सेपरेट कॉस्ट पर यूनिट निकालना है, कि हर एक प्रोसेस में हमें कितना कॉस्ट लग रहा है। तो उसका हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कॉस्ट ऑफ आउटपुट डिवाइडेड बाई द नॉर्मल नंबर ऑफ यूनिट्स। तो कॉस्ट था हमारा 1,32,880, जिसको हम डिवाइड करेंगे नॉर्मल नंबर ऑफ यूनिट्स जो कि है 880। तो हमारा पर इस प्रोसेस के लिए हमारा कॉस्ट कितना आ जाएगा, 151 पर केजी। तो मूविंग टू द प्रोसेस बी अकाउंट, प्रोसेस बी अकाउंट में भी सेम हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो जैसा कि हमने देखा था कि जो भी हमारा प्रोसेस ए है, कि फर्स्ट प्रोसेस का हमारा आउटपुट होगा वो हमारे सेकेंड प्रोसेस के लिए कैसे ऐड करेगा एज अ रॉ मटेरियल, वैसे ही हम प्रोसेस ए से हमारा आउटपुट ट्रांसफर करेंगे जो कि हमारा डेबिट साइड में हम नोट करेंगे एज टू प्रोसेस ए अकाउंट। तो नंबर ऑफ यूनिट्स जो हमारी थी वो थी 880, अमाउंट कॉलम में हम अमाउंट नोट डाउन कर देंगे। फर्दर हम प्रोसेस बी में कुछ न्यू यूनिट्स इंट्रोड्यूस कर रहे हैं जो कि 70 यूनिट्स, जिनका पर यूनिट प्राइस इज 200 rupees। तो 70 मल्टीप्लाइड बाई 200 हमारा अमाउंट कॉलम में 14,000 यूनिट्स आ जाएगा। यहाँ पर जो हम लेबर को वेजेस दे रहे हैं वो की है टू अमाउंट 10,000, एंड उसके अलावा हमें मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस दिए 5,342 के। सेम यहाँ पर भी हमें गिवन था क्वेश्चन में कि हमें लॉस इन वेट हो रहा है 2% का। तो यहाँ पर जो हमारी टोटल यूनिट्स है वो कितनी हो रही है, 880 जो कि हम प्रोसेस ए से हमने ट्रांसफर करी है, 70 जो कि हमने यहाँ इंट्रोड्यूस करी है। तो दोनों का हम टोटल करेंगे, दैट इज 950। तो 950 में 2% जो हमें वेस्टेज हो रहा है 19 यूनिट्स का, उससे हमें कोई वैल्यू रियलाइज नहीं हो रही है। नेक्स्ट हमें दिया हुआ है सेल ऑफ स्क्रैप जो कि है 10%। तो 950 यूनिट्स में से 10% जो स्क्रैप में जा रही है, यानी कि 95 यूनिट्स, जिनको हम मार्केट में सेल कर रहे हैं 8 rupees 150, तो उससे हमें 14,250 रियलाइज हो रहा है। अब यहाँ से जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट है वो प्रोसेस बी में हमारा जनरेट हो रहा है। तो इसको हम कहाँ ट्रांसफर करेंगे, हमारी एंट्री होगी बाय फिनिश स्टॉक अकाउंट। तो हमने यूनिट्स यहाँ पर टोटल कितनी इंट्रोड्यूस हो गई थी हमारी, 950, जिसमें से हमारा 95 प्लस 19 का वेस्टेज हो रहा है। तो रिमेनिंग नंबर ऑफ यूनिट्स जो कि हमारी फिनिश स्टॉक में ट्रांसफर होंगी वो कितनी हो जाएंगी, 836। सेम हम अमाउंट के लिए क्या करेंगे, अपने डेबिट साइड का टोटल करेंगे, उससे हमारा सेल ऑफ स्क्रैप जो कि क्रेडिट साइड का अमाउंट 14,250 का है उसे माइनस करेंगे। तो ये हमारा रिमेनिंग बैलेंसिंग अमाउंट है वो कितना आ रहा है, 1,47,972। तो ये पूरा अमाउंट हम कहाँ ट्रांसफर कर रहे हैं, हमारे फिनिश स्टॉक में। अगर हम प्रोसेस बी का कॉस्ट पर यूनिट निकालें, यानी कि हमारे प्रोसेस बी में हमारा कितना कॉस्ट लग रहा है, हमारा फाइनल कॉस्ट है, तो वो क्या हो जाएगा,
वो निकलेगा हमारा डिवाइड करके 147,972 बाय 836 यूनिट्स, तो हमारा एक यूनिट को मैन्युफैक्चर करने में कितना कॉस्ट लग रहा है, ₹177 पर केजी। तो ये था हमारा प्रोसेस कॉस्टिंग, जिसमें कि हमारा प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हो रहा था दो प्रोसेस से गुजरने के बाद। दी समरी ऑफ दी वीडियो, यहाँ पर इस पूरे वीडियो में हमने सीखा कि प्रोसेस कॉस्टिंग का क्या मतलब है, और प्रोसेस कॉस्टिंग सिर्फ उन्हीं इंडस्ट्रीज में यूज़ किया जा सकता है जहाँ पर एक फाइनल प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर होने के लिए कई सारी प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। हमने ये देखा कि प्रोसेस कॉस्टिंग के क्या फीचर्स होते हैं, ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, यहाँ पर जो प्रोडक्शन होता है वो होमोजीनियस नेचर का होता है, यहाँ पर एक सीरीज ऑफ स्टेप्स है जो कि हमें फॉलो करनी होती है। उसके बाद हमने ये देखा कि कौन सी वो इंडस्ट्रीज है जहाँ पर प्रोसेस कॉस्टिंग का यूज़ होता है, उसके साथ साथ हमने कई तरीके के वेस्टेजेस और गेंस के बारे में पढ़ा, और साथ में प्रोसेस कॉस्टिंग को अच्छे से समझने के लिए उसका हमने एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व किया, जिससे कि हमें ये समझ आया कि हम एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट का कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकाल सकते हैं। सो हेयर आई हैव अटैच्ड अ फ्यू लिंक्स विच कैन बी यूज्ड बाय यू ऑल फॉर द रीडिंग to understand the topic of process costing better. Now, next is the references part. Here are various links from where you can go through the text to learn the topic better and the various books which can be used to understand process costing and solve various kinds of numerical questions. At the end, let us come to the assessment part of the presentation, where I will be asking you multiple choice question. So the first question goes like, under process costing, every producing department is a. Option A, investment center. Option B, sales center. Option C, cost center. Or option D, unit center. So the correct answer here will be the option C, which is cost center, which we have discussed during the video. Next, question number 2. What effect does normal loss creates on the overall cost per unit? The options are A. Normal loss has no relation to units loss. B. Per unit cost will increase. C. Per unit cost will decrease. And option number D. Per unit cost remains unchanged. So the correct option here is the per unit cost will increase, that is the option number B. So here we come to the end of the presentation. Thank you dear students for watching this video. Hope it will be helpful for you all to understand the concept of process costing. Thank you.